B-2 बॉम्बर के कई मिशन 20 घंटे से लेकर 30 घंटे तक लंबे होते हैं। लगातार 44 घंटे तक फ्लाई करके B-2 स्टील्थ इस दुनिया का सबसे ज्यादा लंबा एयर कॉम्बैट मिशन करने का रिकॉर्ड भी बना चुका है। इतने लंबे समय तक पायलट के लिए लगातार विमान उड़ाना संभव नहीं होता है। इसी वजह से B-2 बॉम्बर में टॉयलेट बेड और माइक्रोवेव जैसी सुविधाएं दी जाती हैं, ताकि जब एक पायलट एयरक्राफ्ट फ्लाई कर रहा हो तो दूसरा पायलट आराम कर सके, अपने लिए खाना गर्म कर सके और अपने आप को फ्रेश रख सके और अपने मिशन को अच्छी तरह से अंजाम दे सके।